गाइस, जब भी आप ज़्यादा काम करते हो, थके होते हो, टायर्डनेस फील करते हो या बोर फील करते हो, तब आप मुंह से यार्निंग करते हो, जमाएं देते हो, जैसे कि करके इसके पीछे का साइंस जानते हैं। चलिए, ये 4 रीज़न से होता है। जब भी अर्निंग करते हैं, इसका मतलब ये होता है कि आपके शरीर के अंदर ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है करके। वो ऑक्सीजन जाके क्या करता है, आपके दिमाग के टेम्परेचर को वो रेगुलेट करने में या ठंडा करने में, रिलैक्स फील करने में हेल्प होता है। तीसरा आके आपकी बॉडी को एक्टिव रखने में हेल्प करता है। चौथा, ये सब होने के कारण ब्लड फ्लो प्रॉपरली मेंटेन होता है। इसी रीज़न से आप जमाइयाँ देते हैं। ऐसी जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर भी करो। थैंक यू।